सभी किसान भाई को नमस्कार। साइन डेयरी फार्म पर टॉप एचएफ ब्रीड की फर्स्ट लैक्टेशन में बच्चियाँ अवेलेबल है। इसके अभी 2 टीथ है। इसकी अडर क्वालिटी देखो, मिल्किंग वेन देखो, चारों की चारों मिल्किंग वेन एक समान है। टॉप क्लास अडर क्वालिटी है। फर्स्ट लैक्टेशन में ऐसी अडर क्वालिटी मिलना बड़ी मुश्किल की बात है। जो भी किसान भाई ऐसी गाय को खरीदना चाहता है वो स्क्रीन पे दी नंबर पर कॉल कर सकता है या खुद आकर परचेज कर सकता है। हम आपको ऐसी गायें कम से कम दाम में उपलब्ध करवा के देंगे। ये कम से कम 25 से लेकर 30 लीटर तक दूध निकाल देगी। टॉप की अडर क्वालिटी है, टॉप की एचएफ ब्रीड है। जो भी किसान भाई इस चैनल पे नया है वो चैनल को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।